أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سلام الله على بقية الله الأعظم امام حسین علیہ السلام فور انٹرنیشنل ٹی وی کربلا مولا سے اس وقت آپ پروگرام تحلیلی جائزہ ملاحظہ فرما رہے ہیں۔ آج یکم رمضان عظیم ہے، تمام مومنین کی خدمت میں عرض تبریک و تہنیت پیش کرتے ہیں۔ ماہ رحمت ہے، ماہ برکت ہے، اور یقیناً یہ وہ مہینہ ہے کہ جس طریقے سے حدیث میں فرمایا کہ یہ امت کا مہینہ ہے، یعنی امت کی مغفرت کا مہینہ ہے، کہ جہاں امت گناہ انجام دیتا ہے اس ماہ میں اللہ نے ایک خاص سہولت رکھی ہے کہ ہر چیز کے ثواب میں اضافہ ہے اور گناہ جو ہے وہ کم ہوتی ہے اور گناہ جو ہے وہ ختم ہو جاتی ہے۔ مغفرت کا مہینہ ہے، اور اس پروگرام میں چونکہ تحلیلی جائزے کے عنوان سے ہمارے دو دن سے پروگرام آپ سماعت فرما چکے ہیں، اور آج جو ہے وہ تیسرا پروگرام ہے۔ تو آج جس شخصیت کو ہم مدعو کر چکے ہیں، نہایت ہی معزز شخصیت حجت الاسلام والمسلمین عالی جناب مولانا سید علی عباس رضوی صاحب قبلہ، اور ان کے ساتھ رابطہ بھی ہمارا قائم ہو چکا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ قبلہ کیسے مزاج ہے؟ خیر عافیت سے انشاءاللہ؟ الحمدللہ، خدا کا شکر ہے، اللہ آپ کو سلامت رکھے۔ سب سے پہلے تو تہ دل سے بندہ حقیر اور امام حسین علیہ السلام میڈیا گروپ آپ کے ممنون اور مشکور ہے کہ آپ نے مصروفیات کے باوجود ہمیں وقت دیا اور خدمت کا یہ موقع ہمیں فراہم فرمایا، اور ساتھ ساتھ میں ماہ رمضان عظیم کے حوالے سے آپ کی خدمت میں عرض تبریک و تہنیت پیش کرتے ہیں۔ اور اگر آپ قبلہ اجازت فرمائے تو وقت نہایت ہی کم ہے، اور میں اسی تحلیلی جائزے میں سے پہلا سوال اس عنوان سے کرنا چاہوں گا، جیسے آغا نے فرمایا کہ خود ابتدا میں ماہ رمضان عظیم کے فضائل کے عنوان سے انہوں نے گفتگو فرمائی، روایتیں ذکر فرمائی، اور یہ بھی فرمایا کہ ہمارا ایک مستحکم ارادہ ہونا چاہیے، اس پر قبلہ اگر آپ ایک شرح فرما دیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وبه نستعین وهو خیر المعین۔ سب سے پہلے میں اپنے ناظرین کی خدمت میں سلام پیش کرتا ہوں، علیکم السلام، اور ساتھ ہی ساتھ حلول ماہ مبارک کے موقع پر تمام روزہ داروں اور نمازیوں کی خدمت میں تبریک اور تہنیت پیش کرتا ہوں، خیر، اور اپنی گفتگو کے آغاز سے پہلے بارگاہ الہی میں یہ دعا ہے کہ خدایا ہم تمام مومنین کو روزہ کی اور تلاوت قرآن کی اس مہینے میں توفیق عطا فرمائے، الہی آمین۔ خوب، جیسا کہ آپ نے اشارہ کیا کہ حضرت آغا کے تقریر میں ایک حصہ ماہ مبارک رمضان کی اہمیت کا تھا، اور آپ نے اس اہمیت کو بیان کرتے ہوئے کہ جس میں ایک لفظ ہے قابل توجہ ہے، وہ ہمارے اور آپ سب کے لیے، تمام مومنین کے لیے، جی، کہ حضرت نے بہت ہی خصوصی توجہ دی اس لفظ کے اوپر کی، جی، یہ رحمت، مغفرت اور برکت کا ٹھاٹھے مارنے کا دریا ہے، جی، ہمارے سامنے موجود ماہ مبارک رمضان کی شکل میں، جی، یقیناً برکت، رحمت اور مغفرت کا مہینہ ہے کہ جس میں پروردگار عالم نے ہمارے لیے ہر طرح کی نعمتوں کو فراہم کیا، بے شک۔ اچھا، اس میں جب حقیقت یہ ہے کہ جب تک ہمارا ارادہ مستحکم نہ ہوگا، جی، ہمارا ارادہ قوی نہ ہوگا، اس وقت تک ہم پروردگار عالم کے اس دسترخوان سے فیض حاصل نہیں کر سکتے، صحیح۔ یہ پروردگار عالم ایسا نہیں ہے کہ کسی ایک گروہ کے لیے بچھایا ہے، پروردگار، جی، عالم نے یہ دعوت تمام انسانوں، اسی لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے خطبے کا پہلا لفظ یا ایہا الناس انہ شہر بالبرکت والرحمت والمغفرہ، تمام مخاطب کر کے حضور فرماتے ہیں کہ ایہا الناس، یہ مہینہ سب کے لیے ہے، جی، یہ تمہاری طرف مہینہ آیا ہے، اس میں تم سب کے سب مدعو کیے گئے ہو، سب کی دعوت ہے، جی، لیکن اب یہ ہمارا ارادہ ہوگا اور
हमारे इरादे की इच्छा होगी कि जो हमें इस लायक बनाएगी कि हम परवरदिगार आलम की दावत से लुत्फ़अंदोज़ हो सकें। जी अगरचे उसने अपनी जानिब से भरपूर इंतजाम किया है कि हम उसकी इस दस्तान की नेमतों से बाकायदा लुत्फ ले सकें, लुत्फ उठा सकें, उसने इंतजाम किया है, इसलिए कि उसने जब हमें अपना मेहमान बनाया, हम तमाम को इस महीने मेहमान किया है, तो ऐसा नहीं कि मेहमान सिर्फ ताजर देख और तो मेहमान बनाकर भूल गया है, नहीं मेजबानी फराइज से खूब आता है और तो करीम परवरदिगार दावत दे रहा है तो हमारी फसल में किसी तरह की कसर जो है नहीं रखता है, किसी तरह की कोई हमारी कमी नहीं रखता है, बस हमारी तरफ से अगर एकदम हम तैयार हों और हम आलम की इस दावत से इस्तेफादा करना चाहते हैं तो हमें अपना इरादा मुस्तहकम करना पड़ेगा और खुद परवरदिगार तो हमारे जिम्मे एक फरीजा किया है इस महीने, ये फरीजा रोजा, ये रोजा खुद इरादे के इस्तेहकाम का एक वसीला है। परवरदिगार आलम ने रोजा फर्ज करके हम लोगों के अंदर कुव्वत इरादा को मजबूत करने का जरिया फराहम किया है कि जिसके जरिए से हम अपने इरादे को मुस्तहकम कर सकते हैं। बेशक। और खुद उसने जब हमारी मेजबानी शुरू की जी तो मेजबानी करने के लिए जो उसने हमें दावत दी तो जाहिर सी बात है परवरदिगार आलम की दावत जो है वो हम इंसानों के हकीकत से है, हम इंसानों के उस मादे से नहीं है कि जिसको जिस्म कहा जाता है, उसने हमारी हकीकत को मदऊ किया है, हमारी रूह को मदऊ किया है जी। लेकिन उसने हमारी रूह को तकवीत करने के लिए, रूह को ताकत अता करने के लिए हमारे जिस्म पर कुछ पाबंदियां आयद की। जाहिरी एतबार से तो हमारी पाबंदी सिर्फ जबान के जायके तक महदूद रहती है जी। लेकिन अगर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खुतबे शाबानिया पर नजर डाली जाए तो ये पाबंदी हमारे जिस्म के मुख्तलिफ आज़ा पर आयद होती है। खूब अगर हम इसी एक जाहिरी पाबंदी को ले लें तो जाहिरी पाबंदी जो हमारे जिस्म पर लागू की गई है कि बाज वो चीजें जो गैर माह रमजान में हमारे लिए हलाल थी उस उन चीजों को एक मुअय्यन मुद्दत के लिए हमारे लिए हराम कर दिया, एक मुअय्यन मुद्दत के लिए हमारे लिए उसे नाजायज कर दिया है, तो जिस्म को हमारे लिए इन चीजों से रोक कर हमारे जिस्म को महदूद करके इनकी निस्बत परवरदिगार आलम हमारी रूह को कवी करना चाहता है और जब तक हमारा इरादा मुस्तहकम ना होगा तब तक हमारी रूह कभी नहीं हो सकती है। तो पहली फुर्सत में जब उधर से दावत हो चुकी है, उसने दावत दी है, इधर से हमारी जिम्मेदारी बनती है कि हम इसकी इस दावत में शिरकत करने की खुद तैयारी करें और इस तैयारी के बाद उस दावत में शिरकत करें, और जब तैयारी का मरहला आएगा तो तैयारी के मरहले में पहला कदम यह होगा कि सबसे पहले इस महीने के शुरू होने से पहले ही हम सबको अपने इरादे को मुस्तहकम और मजबूत करना था, इस हवाले से कि हम अपनी जिंदगी के रूटीन को तब्दील कर लेते कि हमने अपने जिस्म को जो 11 महीने हर चीज का हर तरह से आदि बना लिया है उन चीजों से हम अपने जिस्म को दूर करने की आदत डालें। बेशक बेशक। खूब फिलहाल चूंकि वक्त कम है और मुतअद्दिद हिस्से और मुख्तलिफ हिस्से हैं इस तकरीर के, इसलिए इस मरहले में शायद इतना ही काफी हो। शुक्रिया किबला, अब शुक्रिया, बहुत ही खूबसूरत गुफ्तगू किबला आपने फरमाई। आगे बढ़े तो फिर जी बेहतर है किबला, बहुत ही खूबसूरत गुफ्तगू और जामा गुफ्तगू आपने फरमाई। मैं एक सवाल किबला इस उनवान से करना चाहूँगा कि हज़रत आयतुल्लाह अल-उज़्मा सैयद सादिक़ हुसैनी शिराज़ी दामत बरकातुहु ने एक नुक्ता जो इरशाद फरमाया था, खुद दिफाए रसूलल्लाह, दिफाए कुरान और दिफाए अहलुल बैत रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालिही के उनवान से के तूले तारीख में जो झूठ बांधे गए हैं हज़रत के ऊपर, इस माह में जो है एक बेहतरीन मौका है कि जिस तरीके से वाजिबात का सवाब ज़्यादा है तो इस वाजिब का सवाब भी यकीनन ज़्यादा है, इस उनवान से और इसकी अहमियत के उनवान से भी किबला अगर एक वजाहत फरमाए।
जी, हजरत ताला ने इस मरहले को भी हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खुतबे शाबानिया से इत्तेखाज किया है कि चूंकि हुजूर ने, और इस बात पर ताकीद भी आपने फरमाया कि खुतबे का ये पहलू बहुत कम बयान किया जाता है और इस पर ताकीद कम की जाती है जी। और वो ये है कि इस महीने में अगर कोई इंसान एक फरीजा अंजाम देता है जी, तो उस एक फरीजे को अदा करने का सवाब 70 बार, उसी फरीजे को 70 बार अदा करने का सवाब इंसान को इस महीने में मिलता है। अल्लाह अकबर। फराइज में से हम, आप फराइज में सिर्फ नमाज उठा, या ये कहने की हम और आप सिर्फ फुरू दीन को फराइज में शुमार करते हैं, उसके अलावा फुरू दीन से हटकर हमारी निगाहों में फरीजा कुछ समझ में नहीं आता है, आगे नजर हमारी इसके नहीं जाती है, हम फरीजे को नमाज में महदूद कर देते हैं, फरीजे को रोजे में महदूद कर देते हैं, फरीजे को खुम्स और जक़ात में महदूद कर देते हैं, जबकि फराइज का दायरा बहुत वसी है। और ये माह मुबारक रमजान एक बेहतरीन मौका है, बेहतरीन फुर्सत है, बेहतरीन ये चांस है हमारे और सब सारे मोमिनीन के लिए कि इस महीने में हम फराइज की अदायगी की तरफ तवज्जो दें। अल्लाह, उन फराइज में से कि जो हमारे ऊपर मुतअद्दिद फराइज आयद हैं, हुकूक, खुद हुकूक की अदायगी खुद ये एक ऐसा फरीजा है कि जो हमारे समाज में जिससे गफलत बरती जाती है कि हद यह है कि ये 5 वक्त का पाबंद नमाजी इंसान, पूरे महीने रोजा रखने वाला इंसान जब हुकूक की अदायगी के मरहले में पहुंचता है तो वहां वो फिसलने लगता है, वहां गिरफ्तार हो जाता है, वहां वो कजरवी का शिकार हो जाता है। जो पाबंदी से नमाज पढ़ता है, जो इंसान पाबंदी से रोजा रखता है, जो पाबंदी से खुम्स निकालता है, ये इंसान जब बरादरान मोमिन के हुकूक की अदायगी का मसला आता है, मसलन भाई के हक का अदा करना, घर वालों के हक अदा करना, फैमिली के हक का अदा करना, इन सारे मराहिल में ये लफ्जिश का शिकार हो जाता है। और जिन फराइज की अदायगी हमारे ऊपर, जिन हुकूक की अदायगी हमारे ऊपर जरूरी और वाजिब है, उनमें से एक अजीम तरीन हक हमारे ऊपर हक़ रसूल और आले रसूल है। बेशक हक़ रसूल और आले रसूल की अदायगी हमारी सबसे बड़ी जिम्मेदारी है, और उन हुकूक में से एक हक ये है कि हम रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपकी इत्रत ताहिरा अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम पर जी होने वाले तमाम शुभात, आप पर और आपके अहले बैत पर लगाए जाने वाले तमाम इल्जामात, तमाम तर शुभात का जवाब दें। ये महीना जब फराइज की अदायगी का महीना है और इस महीने में फरीजों की अदायगी पर 70 गुना सवाब मिल रहा है ज्यादा, तो फिर इस सूरत में इस फरीजे की अंजामदेही इस महीने में ज्यादा मौक्कद हो जाती है कि पूरी तारीख, अगर आप तारीख का मुताला करें तो तारीख में रसूल और आले रसूल पर मुख्तलिफ तरह के इल्जाम तराशियां की गई। खुद हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अगर सवान हयात का आप एक जायजा लें तो आपकी इब्तदाई जिंदगी से लेकर इंतहाई जिंदगी और इंतहाई जिंदगी से लेकर आज तक आप पर तोहमतों का सिलसिला जारी है, और ये काम खुद अबू लहब ने शुरू किया। अबू लहब के बाद उसके साथ उसकी टीमें जो है वो बढ़ती गई, उसके साथ देने वाले लोग आगे आते रहे, और हद ये है कि बाद में सिलसिला तो इस हद तक पहुंच गया कि आपके पहलू जी गालिबन कोई फ़नी ख़राबी है। इंशाअल्लाह कंट्रोल रूम से गुजारिश है कि दोबारा कोशिश करें कि रबते को कायम कर सके, और इंशाअल्लाह इस फैज़ अज़ीम से फैज़याब होते रहे। वक्त हमारे पास है तकरीबन काफ़ी टाइम है, और इंशाअल्लाह इस उनवान से जो है हमारी गुफ्तगू का सिलसिला जारी और सारी रहे। गुज़िश्ता 2 जलसात में भी उलमाए किराम ने बहरहाल गुफ्तगू फरमाई इस उनवान से, और कुछ नुकात जो मुहिम नुकात, अलबत्ता पूरा ख़िताब जो है वो मुहिम था, इसमें कोई शक शुबा नहीं, लेकिन यह है कि जो मुहिमात है उसमें से कुछ चीज़ें हमने सरनामा कलाम रखते हुए उलमा की खिदमत में पेश करते हैं।
एक जो हज़रत आगा हज़रत मरज आल जहान तशै हज़रत आयतुल्लाह उज़्मा सैयद सादिक़ हुसैन शिराज़ी दामत बरकातुहू ने एक चीज़ की तरफ जो इशारा फरमाया वो ख़ुद तक़वा इलाही खुदाई तक़वा की तरफ जो इशारा है, यानी तक़वा में जो है वो तरक्की हासिल करना कि इंसान जो है, देखिए हम लोग बाज़ अपने जॉब्स में अपने तालीमी काबिलियत में ख़ुद जो है दूसरे उमूर में हमारी जो है वो ख़ास तवज्जो रहती है कि हम एक दिन से दूसरे दिन कामयाबी हासिल कर सकें। बिल्कुल इसी तरीके से जो है वो तक़वाए इलाही जो खुदाई तक़वा है उसमें भी इसी तरीके से हुक्म है कि इंसान तक़वा के औज पे पहुँचे, औज तक़वा पे पहुँच जाए, तक़वा के आला दर्जे पर पहुँच जाए और ऐसा दर्जा उनको हासिल हो जाए कि जिस तरीके से अल्लाह सुबहानहु व तआला हमसे चाहते हैं। और उन्होंने मिसालें पेश की थी और मख़सूसन दो वाक़ियात की तरफ उन्होंने इशारा फरमाया था। उसमें से पहला इशारा उन्होंने अपने वालिदे गिरामी हज़रत आयतुल्लाह उज़्मा सैयद मिर्ज़ा मेहदी हुसैनी शिराज़ी रिज़वानुल्लाह ताला अलैह ज़ईम हौज़ इल्मी करबला मौला और उनके जो खिदमात है, एक उन्होंने उस उनके एक वाक्या इस तकरीर में बयान फरमाया था। उन्होंने फरमाया कि खुद इस कदर तकवा के दर्जे पर फायज थे हज़रत आयतुल्लाह उज़्मा सैयद मिर्ज़ा मेहदी शिराज़ी रिज़वानुल्लाह ताला अलैह के हत्ता जिस दौर में करबला मौला में आप जो है तुलाब को शहरिया देते थे और शहरिये की जो उन्होंने दिया, उन्होंने कहा कि 1000 दीनार तकरीबन वो शहरिया था और जो वजूहात शरईया थे उससे उतना पैसा जो है वो नहीं मिलता था कि इन तुलाब का शहरिया पूरा हो सके। यानी 1000 दीनार जो शहरिया है और वो जो है उस एतबार से जो है वो नहीं पहुंचता था और मजबूरन जो है मरहूम को कर्ज लेना पड़ता था, किसी से कर्ज लेते थे ताकि तुलाब का शहरिया जो है वो पूरा हो सके और तुलाब को शहरिया दे सके। जाहिर सी बात है कि तुलाब के भी अखराजात है, इक्तिसाद है, तो हौज़े का इक्तिसाद बरकरार रखना बहुत मुश्किल काम है। तो इस उनवान से कि इन्होंने बहरहाल एक शख्स आया और उस शख्स के पास 17000 दीनार थे। 17000 दीनार उस ज़माने में बड़ी बहुत बड़ा रकम था और हत्ता जिस तरीके से सैयद अल मर्जा ने हिसाब किया तो उन्होंने फरमाया कि एक मिसकाल सोना 1 दीनार इस कदर था। तो ये जो रकम 17000 का जो रकम है ये तकरीबन 20-30 किलो सोना इतने बहरहाल ये इतनी रकम थी। तो ज़ाहिर है कि जो हज़रत आयतुल्लाह उज़्मा सैयद मिर्ज़ा मेहदी शिराज़ी रिज़वानुल्लाह ताला अलैह कर्ज़ लेना पड़ रहा है, तो एक दफ़ा कोई ताजिर जो बगदाद का था वो ले आया और उन्होंने कहा कि ये पैसे हैं और मैं जो है वो हज़रत आयतुल्लाह उज़्मा सैयद अबुल हसन अल इस्फ़हानी रिज़वानुल्लाह ताला अलैह का मुकल्लिद था और उसमें से जो है ये पैसा उन्हीं से जो है उनको मैंने देना था और मैं मकरूस था, इतना पैसा उन्होंने मुझसे लेना था वजूहात शरईया का और ये मैं आपके लिए लेके आया। अब मैं आपकी तकलीद करता हूँ चूँकि जो दो अजीम मर्जा थे उस ज़माने में सैयद अबुल हसन अल इस्फ़हानी और दूसरे मर्जा आयतुल्लाह उज़्मा सैयद आका कुम्मी रिज़वानुल्लाह ताला अलैह, चूँकि दोनों जो है वो तकरीबन बहुत कम वक्त में यानी चंद महीने का फासला था कि पहले एक इस दारिफ फ़ानी से कोच करके और फिर दूसरे, तो जो मराज एज़ाम में मरजियत का सिलसिला तकसीम हुआ उसमें से एक जो है वो सैयद अल मर्जा के वालिद गिरामी आयतुल्लाह अल उज़्मा सैयद मिर्ज़ा मेहदी हुसैनी शिराज़ी रिज़वानुल्लाह ताला अलैह भी थे जिनको करबला मौला में रियासत दी गई हौज़े इल्मिया के ऊपर। बहरहाल ये ताजर ले आया तो उन्होंने सवाल किया, अब ज़ाहिर है इतनी ज़्यादा ज़रूरत है तो लाभ का ख़र्चा चलाना है और ख़र्चा कर्ज लेना पड़ रहा है,
तो उन्होंने सवाल किया कि आपका जो है क्या इस पैसों में, जिसको फारसी में अरबी में इसको मुदावरा कहते हैं, मुदावरा, मुदावरा एक फिकी असलाह है, और इसका जो है वो इस एतबार से कि मरजा जो है बाज़ बसाओकात तो हुक्म देता है, पैसे किसी ने देने होते हैं वजूहात शरिया, लेकिन उनको मरजा के हुक्म पे उसको कर्ज के तौर पे छोड़ दिया जाता है कि ये आपके ऊपर कर्ज हो गया, ये मराजे के हुक्म पर है। और मुदावरा जो है एक इख्तलाफी मसला है, मराजे एजाम का इस पर इख्तलाफ है। बाज़ ने कहा मुदावरा असलन सहीह नहीं है, और बाज़ ने फरमाया कि नहीं सही है। आयतुल्लाह अल-उज़्मा सैयद मिर्ज़ा मेहदी हुसैनी शिराज़ी रिज़वानल्लाह ताला अलैह इस चीज़ में जो है वो एहतियात के कायल थे। तो चूंकि एक मसला जो है वो फुकहा के दरमियान इख्तलाफी मसला बना, अब इस पे क्या है, एहतियात है। एहतियात की वजह से सैयद ने फरमाया कि मैं ये पैसे नहीं ले सकता, हालांकि उसने बड़ा इसरार कर दिया, उसने मैं मुकल्ले था अबुल हसन अलिस्फहानी रिजवानल्लाह ताला अलैह का, और अब मैं जो है ये पैसे आपको देना चाहता हूँ, और उनके कोई ज़ाती पैसे थोड़ी ना थे, वजूहात शरईया है। फिर भी उन्होंने मना फरमाया कि नहीं, अब ये नहीं होगा, चूंकि बात जो है वो ये है कि आप, मैं इस चीज़ पर जो है एहतियात करना चाहता हूँ। तकवा, ये मिसाल जो है तकवा की है, जैसे फरमाया कि खुद तकवा के उस आउच पे इंसान पहुंच जाए इस माह रमजान अजीम में, उसमें से एक मिसाल जो है वो ये है कि जहां पर मर्जा को पैसों की जरूरत है, और कोई अपने बीवी बच्चों के लिए नहीं बल्कि जरूरत है तोलाब के लिए। ये तोलाब कौन है? हजरत इमाम जमाना जल्लल्लाहु ताला फरजहु शरीफ के सरबाज है, हजरत के दीन की खिदमत करने वाले हैं, ये कुछ पढ़ेंगे, कुछ जिंदगी गुजारेंगे हौजे में, तो कल ये जाके अजीम शख्सियात बन सकेंगे, ऐसे घर बैठे तो नहीं हो सकता। तो वो फयूज और वो बरकत जो इस तोलाब से, सैयद ने हत्ता यहां पर भी मना फरमाया, और जो तकवा की वजह से पैसों की जरूरत है और जो कर्ज लिया है शायद वो कर्ज इससे चुक जाता या उनको मजीद कर्ज ना लेना पड़ जाता। 17,000 है और महीने का 1,000 का खर्चा है, ये 17,000 है, 17 महीनों का खर्चा है, हौज़े इल्मिये करबला मौला के 17 महीनों का खर्चा, चूंकि एहतियात है तो एहतियात की वजह से मैं नहीं ले रहा। और एक वाक्य उन्होंने मजीद बयान किया, तब वाक्यात बड़े खूबसूरत से मैं बयान कर दूं अगर हमारे पास वक्त रहे तो। दूसरा जो था वो खुद मिर्ज़ाए बुजुर्ग हज़रत आयतुल्लाह अल-उज़्मा सैयद मोहम्मद हसन हुसैनी शिराज़ी रिजवानुल्लाह ताला अलैह साहिब तंबाकू, साहिब हुरमत तंबाकू, जिन्होंने तंबाकू के हुरमत का फतवा दिया था, कहते हैं कि उनका भी एक वकील था बगदाद में, जब भी कोई ज़रूरतमंद उनके पास जाता था तो उनको वो जो है कुछ लिख देते थे रुक़ा देकर, और वो जो चिट्ठी पर लिख के किसी एक वकील के पास भेज देते थे ज़रूरतमंद को, कि जिनके पास कुछ है नहीं तो वहाँ वो जो है कुछ पैसे दे देता था। अब उस दौर में चूंकि ये सुल्तनत उस्मानिया का दौर था और यहाँ पर जो राइजुल वक्त सिक्का था वो रीला चलता था, रीला रीला था गालिबन, फिर शायद शाही भी उसको कहते थे, लेकिन खुद सैयद अल मरजा ने फरमाया कि रीला था। तो उन्होंने जो है वो 4 रीले, एक ज़रूरतमंद गया सामर्रा में मिर्ज़ा शिराज़ी के पास और उन्होंने फरमाया कि खुद जो है वो मुझे ये पैसों की ज़रूरत है और मैं बड़ा गरीब हूँ, तो उन्होंने जो है एक चिट्ठी पर 4 चीज़ें रखी, चार कागज़ लिखा और उस वकील से कहा कि इनको 4 रीले दे दीजिए। ये जो है रस्ते में इसके ऊपर शैतान ने गलबा कर दिया, 4 के ज़रिए से उन्होंने 2 सिफर उस 4 के साथ बढ़ा दिए और ये हो गए 400। तो जब वहां पर पहुंचे वकील ने देखा तो भारी रकम है उस जमाने में और इसे कई घर जो है वो खरीदे जा सकते हैं, तो उसने शक कर दिया और इनको कहा कि आप यहां पर कुछ वक्त मुकाबले मत करें काजमैन में, मैं जो है वो इंशाल्लाह आपको देता हूं। उन्होंने एक शख्स को जो है मिर्ज़ा शिराज़ी के पास भेजा और वहां पर जब उन्होंने देखा तो उन्होंने कहा कि जब देखा कि ये बहरहाल धोखा किया है, लेकिन वो खामोश रहे, उन्होंने कुछ नहीं कहा, कुछ नहीं कहा और कहा कि हाँ ये मैंने ही लिखे हैं, और वो पैसे उसको मिल गए। दोबारा जब मिर्ज़ा शिराज़ी की उनसे मुलाकात हुई उस शख्स से जिसने धोखा किया था,
तो उन्होंने उसे कुछ नहीं कहा और सिर्फ जो है वो ये उसको कहा कि आपने जो है ये मेरे साथ ऐसे किया, ऐसे किसी और के साथ ना करना। हिफ्ज़ आबरू ये मोमिन एक तकवा है, एक जो है वो हिफ्ज़ आबरू ये मोमिन मोमिन के इज्जत और इज्जत को बचाना। और इन्होंने हज़रत आयतुल्लाह अल-उज़्मा सैयद सादिक़ हुसैनी शिराज़ी हफ़ज़हुल्लाह ने इस उन्वान से भी फरमाया कि हत्ता बाज़ इस्लामी हुकूमतें जो आज इस मुसीबतों में फंसे हुए हैं उसकी एक जो है वो वजह ये भी हो सकती है कि चूंकि आजकल जो हुकूमतें इस्लामिया है इस्लामी ममालिक में हिफ्ज़ आबरूए मोमिन के लिए नहीं है। और उन्होंने जो रिवायत भी पढ़ी थी कि हत्ता जो एहतराम मोमिन है वो काबा से ज़्यादा है, तो एहतराम काबा से ज़्यादा जो है वो मोमिन का एहतराम है। तो इस उन्वान से कि खुद जो है काबा जिसके ऊपर हमारे जब फौतगियाँ होती है जो मैयत है उसके रूह को रूब किबला कर देते हैं, हालत हज़ार में रूब किबला कर देते हैं, हत्ता नमाज जो है वो रूब किबला अदा करते हैं, सालेहीन उलमा हत्ता अनबिया अलैहिस्सलाम हत्ता जितनी भी रूब किबला खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालिही अथार अलैहिस्सलाम रूब किबला नमाज इतनी बड़ी अजमत है, लेकिन उसके बावजूद भी फरमाया कि और यह रिवायत सही है जैसे सैयद अलमरजा ने फरमाया हत्ता इसमें जो है फिर भी फरमाया कि मोमिन का एहतराम जो है वो काबा से ज़्यादा है। तो बहरहाल हिफ्ज़ आबरू ये मोमिन ये जो है चूंकि कम है तो हो सकता है शायद कि एक वजह जो है वो ये भी हो नाकामी का। तो इस उन्वान से बहरहाल बहुत सारी नुकात हैं, इंशाल्लाह कल भी आपके हाज़िर खिदमत रहेंगे। और इस उन्वान से जो है वक्त हमारा तकरीबन इंतहा पर है और इंशाल्लाह इन नुकात को मद्देनज़र रखते हुए मज़ीद भी इंशाल्लाह गुफ्तगू होगी। वक्त इंतहा पर है और हुज्जत खुदा हज़रत बक़ियतुल्लाह जल्लल्लाहु तआला फ़रजहु शरीफ के ज़ुहूर के लिए मिल के दुआ करते हैं, आप भी मिल के दुआ करो और मखसूसन इन आयाम रमज़ान अज़ीम में हतमन दुआ करें हज़रत के ज़ुहूर के लिए। अल्लाहुम्मा अज्जिल लिवलीयकल फ़रज।